देखें यहाँ से पावर बढ़ाएंगे, देखिए उधर बढ़ रहा है 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर यहाँ से उल्टा करेंगे तो कम हो जाएगा। ये डीजल का है, फ्यूल का है, टेम्परेचर का है, ये पावर कितने किलोमीटर चला उसका है, कभी स्टीयरिंग है घुमाने का है, ये साइड इंडिकेटर है, ये वाइफर का है, हॉर्न का है। उसके बाद ये चाबी है, यहाँ से स्विच बंद करेंगे तो बंद हो जाएगा, यहाँ से चालू करेंगे तो चालू हो जाएगा। ये देखिए कैटरपिलर, ये देखिए चालू हो गया। उसके बाद कैमरा है, ये देखिए पीछे बूम ट्रक है, देखिए दिख रहा है। ये कैमरा है, एक ये कैमरा है, देख सकते हैं। ये फंक्शन सेटिंग का है, यहाँ से रिवर्स आएंगे, ऐसे देखिए पूरा फंक्शन है। ये देखिए मेंटेनेंस, परफॉर्मेंस सब है इसमें। रिवर्स स्विच ऑन कर देंगे। उसके बाद इधर पूरी सिस्टम की है, ये बटन है। उसके पूरा इधर ये एसी का है। ये देख सकते हैं, ये मशीन है। एक टायर वाली मशीन है। थोड़ा ये स्लो मोशन में बना के वीडियो डालेगा, स्लो मोशन अच्छा है। ये जगह टायर है, ये जगह है नीचे वाला। पिक्चर वाले लिए हैं।